إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بے شمار درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر محترم بزرگوں اور دوستو نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں پردہ نشین پیاری مائیں اور بہنیں گزشتہ خطبہ جمعہ کو آپ اپنی نگاہوں کے سامنے رکھیں اور اسی کے تناظر میں آج کا یہ خطبہ سماعت فرمائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لائے تو آپ کا سابقہ دو قوموں سے ہوا، ایک اوس اور خزرج جسے بنو قیلہ کہا جاتا تھا جن کا لقب بعد میں انصار پڑا، اور دوسری قوم یہود کی تھی، وہ یہودی جو مختلف طریقے سے مختلف انداز سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تنگ کیا کرتے تھے، کبھی آپ کو تکلیف پہنچا کر کے، کبھی الٹے سیدھے سوالات کر کے. ان یہودیوں میں چند بدماش قسم کے لوگ تھے، وہ ہمیشہ اس تاک میں لگے رہتے تھے کہ رسول اللہ کہیں ملیں ان سے ایسا سوال کیا جائے کہ اس کا جواب نہ دے سکے. انہیں سوالوں میں سے ان کا ایک سوال یہ تھا، انہوں نے کہا کہ اے ابو القاسم یہ بتاؤ کہ روح کیا ہے. روح ایک ایسی چیز ہے جس کی حقیقت تک آج تک پہنچا نہیں جا سکا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ روح کی حقیقت اور روح کی تعریف بیان کرنے کے سلسلے میں علماء دین و دنیا کے جو علماء ہیں، جو سائنس ٹیکنالوجی اور فلسفے کی بات کرتے ہیں، اور جو دین کے جو قرآن و حدیث کے جو حاملین ہیں، علماء دین و دنیا کے دو چار دس نہیں سو سے زائد اقوال موجود ہیں، ہر کوئی اپنی سمجھ کے مطابق روح کی تعریف بیان کرتا ہے، روح یہ ہے، ایسا ہے، ویسا ہے. مگر اللہ تعالی نے علماء حق کو اس بات کی توفیق دی ہے کہ روح کے بارے میں صرف وہی باتیں کرتے ہیں
جو بات اللہ اور اس کے رسول نے بیان فرمائی, اس کے علاوہ وہ آگے بڑھنے کی کوشش نہیں کرتے. اللہ نے فرمایا قل الروح من امر ربی, روح یہ میرے رب کے امر میں سے ہے. جس طرح اللہ تعالیٰ نے بہت ساری چیزوں کو خلق کیا ہے, پیدا کیا ہے لفظ کن سے, ایسے ہی روح کو بھی لفظ کن سے پیدا کیا ہے. وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا, اور تمہیں روح کے بارے میں تھوڑا نہیں بہت ہی تھوڑا علم عطا کیا گیا ہے. جو لوگ سائنس اور فلسفے کی بنیاد پر سوچتے ہیں انہوں نے تو یہاں تک ترقی کر لی ہے کہ جسم کے ایک ایک حصے کا وہ آپریشن کر لیتے ہیں, یہاں تک کہ جسم سے دل کو نکال کر کے گھنٹوں الگ رکھتے ہیں اور اس کے بعد اس کا آپریشن کرتے ہیں. مگر ان سے پوچھو کہ روح کیا ہے, روح کی حقیقت کیا ہے, روح کی شکل کیا ہے, روح کی ماہیت کیا ہے, انہیں ذرہ برابر بھی اس کے بارے میں علم نہیں. اور جو علم ہے تھوڑا سا وہ ظاہری علم ہے, انہیں اس کے علاوہ کوئی اور علم ہی نہیں ہے کہ جب تک کسی حیوان کے اندر کسی جاندار کے اندر روح رہتی ہے وہ چلتا ہے, کھاتا ہے, اٹھتا ہے, بیٹھتا ہے, سوتا ہے, سمجھتا ہے, اور روح نکل گئی آدمی بیکار ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ کوئی اور علم نہیں ہے. مگر اللہ نے جو بیان کر دیا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیان فرمایا ہے وہ اپنی جگہ حقیقت پر مبنی ہے. تو آئیے روح کے بارے میں قرآن و حدیث کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. روح یہ را ہا را وا اور ہا سے مشتق ہے. را واپس روح ہا ساکن روح, جس کے معنی ہیں اسعت اور کشادگی کے. جب تک یہ روح ہمارے دل کے اندر ہمارے جسم کے اندر رہتی ہے ہمیں کشادگی ملتی ہے, بند ہو جائے تو تنگی آ جاتی ہے. اور اسی وجہ سے سانس کو بھی روح کہا جاتا ہے, اور اللہ تعالیٰ کی جو رحمت ہے اس رحمت کو بھی روح سے تعبیر کیا گیا ہے. آدمی کو اللہ تعالیٰ جو نعمتیں اور رحمتیں عطا کرتا ہے جب اسے ملتی ہیں تو وہ کشادگی محسوس کرتا ہے, اور رحمتیں اور نعمتیں چھین لے اللہ تعالیٰ تو آدمی کو چٹیل میدان میں, صحرا میں, کھلے میدان میں چھوڑ دے, وہاں اسے تنگی محسوس ہوگی. اور اسی طریقے سے روح کے بہت سارے معانی ہیں. روح حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی روح کہا گیا ہے. تنزل الملائکۃ والروح, حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی روح کہا گیا ہے. قرآن کو, وحی کو بھی روح کہا گیا ہے. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا, روح یہ نفس جو ہماری جان ہے اس کو بھی روح کہا گیا ہے. ہم دعا پڑھتے ہیں اللہم اسلمت نفسی الیک ووجہت وجہی الیک وفوضت امری الیک. تو جو نفس ہے اللہم اسلمت نفسی, اے اللہ میں نے اپنی روح کو تیرے حوالے کر دیا ہے, یہ روح ہی ہے, جان کے معنی میں ہے. علامہ ابن جوزی رحمہ اللہ نے روح کے تقریباً 8 یا 10 معنی بیان کیے ہیں. اور یہ روح یہ الگ ہے, جسم الگ ہے, دونوں ایک نہیں ہے. روح الگ ہے, جسم الگ ہے. اور یہی وجہ ہے کہ قیامت کے دن جب دوست اپنے دوست سے لڑائی کرے گا, قیامت کے دن وہ لوگ جو باطل معبودوں کی پوجا اور پرستش کرتے ہیں قیامت کے دن اپنے باطل معبودوں سے لڑائی کریں گے, یہاں تک کہ شیطان سے بھی لڑائی کریں گے. دنیا کے اندر شیطان کے راستے پہ چل رہے تھے, شیطان کے بہکاوے میں آ گئے, قیامت کے دن شیطان سے لڑائی کریں گے. قیامت کے دن آدمی کے جسم کے بعض حصے بعض حصوں سے لڑائی کریں گے, زبان کے خلاف پورا جسم اور جسم کے سارے اعضا گواہی دیں گے. اور آپ کو یہ سن کر کے حیرت ہوگی کہ روح یہ جسم کے خلاف گواہی دے گی اور جسم روح کے خلاف بھی لڑائی کرے گا قیامت کے دن. اور یہ بات میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, علامہ ابن بندہ رحمہ اللہ نے اپنی کتاب الروح کے اندر حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت صحیح سند کے ساتھ نقل کی ہے کہ جب قیامت کے دن لوگوں کے آپسی اختلاف اور لڑائی کی صورت یہاں تک پہنچ جائے گی کہ روح جسم سے کہے گی کہ تو نے غلطی کی تھی, تو نے گناہ کیا تھا, تو نے لذت حاصل کیا تھا, تو نے ہاتھ سے پکڑا تھا, تو اپنے پیروں سے چلتی تھی, تو نے آنکھوں سے دیکھا, اور تو نے یہ فلاں فلاں غلط کام کیا ہے.
रूह जिस्म से लड़ाई करेगी। जिस्म कहेगा अरे भाई गलती तेरी है, तू ना होती तो मैं किसी काम का नहीं था, तू ना होती तो मेरा पैर खुद से नहीं चल सकता था, मैं हाथों से पकड़ नहीं सकता था, मैं आंखों से देख नहीं सकता था। दोनों की आपस में रूह और जिस्म की लड़ाई होगी। कयामत के दिन अल्लाह ताला एक फरिश्ता को भेजेगा, कहेगा जाओ देखो क्यों लड़ रहे हैं, हालांकि अल्लाह को तो खूब मालूम है। फरिश्ता आएगा, कहेगा तुम्हारा मामला क्या है, तुम दोनों आपस में क्यों लड़ रहे हो। दोनों अपना अपना मामला पेश करेंगे। फरिश्ता कहेगा मैं एक मिसाल बयान करता हूं, सुनो जोर से। एक अंधा है, एक लंगड़ा है, बिल्कुल अपाहिज, पैरों से माजूर। ये अंधा और ये लंगड़ा दोनों बाग के अंदर बैठे हुए हैं, बाग के अंदर खूबसूरत फल फ्रूट लगे हुए हैं। जो अंधा है वो चल तो सकता है मगर देख नहीं सकता, तोड़ नहीं सकता फलों को, और जो लंगड़ा है वो देख तो सकता है, तोड़ तो सकता है मगर चल नहीं सकता। अंधा लंगड़े से बोलता है तू मेरे कंधे पे बैठ जा, और तू जिधर कहेगा चलने के लिए मैं उधर चलूंगा, दाएं कहेगा, आगे कहेगा, पीछे कहेगा, तो लंगड़ा उसके कंधे पे बैठ जाता है और जहां चाहता है उसको लेके जाता है और उसको फल तोड़ता है। बताओ चोरी किसने की, फलों को किसने तोड़ा, गलती और धोखा किसने किया। रूह बोलती है कि दोनों किन्ने जुर्म किया है, अंधे ने भी गलती की है, इसलिए कि बुनियाद बहकने की वही हुआ है। और इसी तरह से लंगड़ा भी कहेगा, रूह जिस्म भी कहेगा कि गलती दोनों की है। तो फरिश्ता कहेगा तुम दोनों की बिल्कुल यही मिसाल है, अगर रूह होती जिस्म ना होता तो रूह बसाते खुद कुछ कर नहीं पाती, और जिस्म होता रूह ना होती, रूह होता जिस्म ना होता तो फिर जिस्म खुद से चल नहीं सकता, खुद से फिर नहीं सकता, लिहाजा तुम दोनों को अजाब मिलेगा। और यही वजह है कि कब्र के अंदर जिस्म और रूह दोनों को अजाब मिलता है। बाद लोग कहते हैं कि सिर्फ रूह को अजाब मिलता है, गलत। कब्र के अंदर, आलम बरज़ख के अंदर रूह और जिस्म दोनों को अजाब मिलता है। तो ये तमाम बातें इस बात की दलील है कि रूह अलग है और जिस्म अलग है। सवाल यह है कि ये रूह कैसे हमारे अंदर दाखिल हुई है। रूह हमारे जिस्म के ऊपर के हिस्से से हवा की शक्ल में दाखिल हुई है। इसकी शक्ल, इसकी सूरत कैसी है, अल्लाह के अलावा किसी को मालूम नहीं। रूह की शक्ल सूरत अल्लाह के अलावा किसी को मालूम नहीं है। मगर इतनी बात जरूर है कि ये रूह चढ़ती भी है, ये रूह उतरती भी है, ये रूह सुनती भी है, ये रूह देखती भी है, ये रूह तकलीफ भी महसूस करती है, ये रूह लज्जत भी महसूस करती है। मगर इसका सुनना, इसका देखना, इसका लज्जत महसूस करना, तकलीफ महसूस करना हमारे जिस्म के तरीके से नहीं है। और ये रूह हमारे जिस्म के अंदर पांच तरह से इसका ताल्लुक है। रूह का जो ताल्लुक है हमारे जिस्म से, पांच किस्म का ताल्लुक है। आदमी जब मां के पेट में होता है, बच्चा जनीन, उसका एक ताल्लुक होता है, चंद महीनों के लिए उसका ताल्लुक होता है, 8-9 महीने के लिए। तो एक ताल्लुक तो मां के पेट के अंदर होता है, दूसरा ताल्लुक रूह का विलादत के बाद है, और ये ताल्लुक तकरीबन, जुमले को याद रखें, तकरीबन कामिल और अकमल ताल्लुक है। इसलिए कि विलादत के बाद आदमी तकरीबन 60 साल 70 साल 90 साल 100 साल जिंदा रहता है, तो एक लंबी मसाफत तक रूह और जिस्म का ताल्लुक रहता है। और एक ताल्लुक है तीसरा नींद की हालत में, आदमी सो रहा है, अभी हम बेदार हैं, सुन रहे हैं, देख रहे हैं, समझ रहे हैं, बोल रहे हैं, चल रहे हैं, फिर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, मगर नींद की हालत में रूह का वो ताल्लुक हमारे जिस्म से नहीं रहता जो बेदारी की हालत में रहता है। इसकी एक अलग तफसील है, वक्त इजाजत नहीं देता। बहरहाल चौथा ताल्लुक है आलम बरज़ख का ताल्लुक, और ये ताल्लुक और तमाम ताल्लुकात से नहायत ही हल्का और कमजोर ताल्लुक होता है। आलम बरज़ख में रूह का जो जिस्म के साथ ताल्लुक होता है वो नहायत ही हल्का और इंतहाई कमजोर ताल्लुक होता है। और पांचवा जो ताल्लुक होता है रूह का जिस्म के साथ, वो सबसे मजबूत और पायदार और हमेशा रहने वाला, कभी खत्म ना होने वाला ताल्लुक होता है, और वो मैदान बहशत के अंदर। कयामत के दिन जब रूहों को उनके जिस्मों से मिलाया जाएगा तो उस वक्त ना नींद आएगी, ना ऊंघ आएगी, ना ही मौत आएगी, रूह हमेशा हमेशा के लिए अपने जिस्म के अंदर दाखिल हो जाएगी। जो लोग जन्नत में हैं वो हमेशा जन्नत में रहेंगे, जो लोग जहन्नम में जाएंगे वो हमेशा जहन्नम में रहेंगे।
ये पांच किस्म का ताल्लुक है रूह का हमारे जिस्मों के साथ। एक सवाल यह है कि रूह का मस्कन कहां है, रूह रहती कहां है हमारे जिस्म के अंदर, कहां रहती है किसी को मालूम? हमारे जिस्म के अंदर रूह पूरे जिस्म के अंदर रहती है, उसके लिए कोई खास जगह नहीं है। पूरे जिस्म के अंदर हमारी रूह रहती है, उसके लिए कोई खास जगह मुतय्यन नहीं है। अलबत्ता हमारे जिस्म के बाद हिस्से से रूह का ताल्लुक इंतहाई गहरा होता है और बाज हिस्से से रूह का ताल्लुक उतना गहरा नहीं होता है। ये बाल है, आप इसको जरा खींच करके देखिए, आपको एहसास होगा कि इसके अंदर भी रूह है, मगर वो ताल्लुक रूह का जो हमारे दिल से है उतना गहरा ताल्लुक हमारे इस बाल से नहीं है। तो रूह हमारे जिस्म के पूरे हिस्से से है, बाज का ताल्लुक बाज आजा से गहरा है और बाज से थोड़ा कम गहरा है। अल्लाह ताला ने पहले रूहों को बनाया है या पहले जिस्म को बनाया है? पहले रूह को पैदा किया है। अल्लाह ने सूरह आराफ की आयत वलकद खलकनाकुम सुम्मा सवरनाकुम कि हमने पहले तुमको पैदा किया है फिर तुम्हारी सूरत गरी की है, तुम्हें हमने पहले पैदा किया है फिर तुम्हारी तस्वीर बनाई है, तुम्हारे ये जिस्म को बनाया है हमने। और इसीलिए आगे है कौन है, हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में कहा जा रहा है। और मुफस्सिर बोलता है कि वह खलक ना तुमसे मुराद रूह है, कि अल्लाह ने रूह को पहले पैदा किया है। और ये बात मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, इमाम इसहाक बिन राहवे एक बहुत बड़े इमाम गुजरे हैं, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह के उस्ताद, इमाम अहमद बिन हंबल के साथियों में से, उनका भी मजहब चलता था इमाम इसहाक बिन राहवे का, जैसे आजकल चारों अइमा का, चारों इमामों का मजहब चल रहा है, ऐसे ही उस जमाने में इमाम इसहाक बिन राहवे जो इमाम बुखारी के उस्ताद उनके नाम पर मजहब चलता था। और इमाम इब्ने खुज़ैमा रहमतुल्लाह उन्होंने एक किताब लिखी है, सही इब्ने खुज़ैमा उन्हीं के मजहब पर लिखी है। तो अलमुहिम इमाम इसहाक बिन राहवे कहते हैं इमाम बुखारी के उस्ताद कि तमाम अहले सुन्नत का इस बात पर इजमा है कि अल्लाह ताला ने इंसानों की रूहों को उनके जिस्मों से पहले पैदा किया है। रूहों को पहले बनाया है हमारी आपकी और तमाम आदम की जुर्रियत को, उनके रूह उनके जिस्मों को उनकी रूहों से बाद में बनाया है, रूहों को पहले बनाया है। और दलील وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ कि जब अल्लाह ताला ने आदम की पुश्त से उनकी तमाम जुर्रियत को निकाला, मिन ज़ुहूरिहिम उनकी पुश्त से उनकी तमाम जुर्रियत को निकाला, وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ उन्हें गवाही के लिए उन्हें गवाह बनाया, أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ ऐ लोगों बताओ क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? हम तमाम लोगों ने और क़यामत तक आने वाली तमाम ज़ुर्रियत ने हमने इकरार किया है। बला क्यों नहीं आए हमारे रब, तू हमारा रब है, तू हमारा परवरदिगार है। अल्लाह ने फरमाया ये बात मैं इसलिए कर रहा हूं, ये इकरार मैं तुमसे इसलिए ले रहा हूं, कहीं कल तुम क़यामत के दिन पलटी ना मार दो, कहीं तुम मुकर ना जाओ, कहीं तुम ये कहने ना लगो कि हमारे पास कोई बशीरो नजीर नहीं आया, हमारे पास कोई डराने वाला कोई बताने वाला नहीं आया, इस वजह से मैं ये करार ले रहा हूं। और हदीफ में है कि नुमान वादी के अंदर अल्लाह ताला ने जो मैदान अरफात के अंदर है उस वादी में अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को खड़ा किया और खड़ा करके उनकी पुश्त पर अपना हाथ रखा, उनकी पीठ पर, और ऐसे किया। जाहिर है ये मिसाल है, अल्लाह मिसालों से पाक है। और फिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पुश्त से कयामत तक आने वाली तमाम जुर्रियत को नीचे गिरा दिया। और तमाम लोग हदीस के अंदर हैं कि छोटी चूंटियों के मानिंद, छोटी चूंटियों के मानिंद पूरी जमीन के ऊपर फैल गए। उसके बाद अल्लाह ने इकरार लिया कि ऐ लोगों बताओ क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं, क्या मैं तुम्हारा माबूद नहीं हूं, क्या मैंने तुमको पैदा नहीं किया है, क्या तुम्हारी इबादतों का हकदार सिर्फ मैं ही नहीं हूं? उस वक्त मौजूद तमाम लोगों ने जिसमें हम भी थे, आप भी थे, हमारे आबा अजदाद भी थे और क़यामत तक आने वाली तमाम नस्लें भी मौजूद थी, हमने इकरार लिया हुआ है। सब ने कहा कि क्यों नहीं है अल्लाह, तू हमारा रब है, हम तू हमारा माबूद है, तू ही ने हमको पैदा किया है,
और तू ही हमारी इबादतों का सिर्फ अकेला हकदार है। ये हमने इकरार किया हुआ है, ये और बात है कि हमको याद नहीं है। याद है आपको? किसी को याद है कि हमने अल्लाह से ये अहद और इकरार लिया हुआ है? किसी को याद नहीं है। मगर कोई ये नहीं कह सकता कि भैया हमको तो याद ही नहीं है, तो हम क्या जाने। कोई ही कह सकता, इसलिए कि किसी चीज का याद ना होना उसके ना होने की या उस काम के ना होने की दलील नहीं है। वरना बहुत सारी चीजें हैं जो हमें और आपको याद नहीं है। कोई किसी को याद है कि उसने अपनी माँ का दूध पिया है? हमको तो नहीं याद है कि हमने अपनी माँ का दूध पिया, लेकिन पिया है। किसी को याद है कि अपनी माँ के पेट में उसने परवरिश पाई है? किसी को याद नहीं है। किसी को याद है कि वो अपनी माँ की गोद से खेला है? किसी को याद नहीं है। तो क्या याद ना होना इस बात की दलील है कि हमने अपनी माँ का दूध नहीं पिया है, हमने अपनी माँ की गोद से नहीं खेला है? तो याद ना होना इस बात की दलील नहीं है। तो ये आयत और ये हदीस ये बताती है कि अल्लाह ताला ने रूहों को इंसानी जिस्मों से पहले बनाया है और जिस्मों को बाद में बनाया है। यहीं पर एक दूसरा सवाल है कि वो रूहें जो हमारे जिस्म में दाखिल हुई हैं, हमारे जिस्म में दाखिल होने से पहले ये रूहें कहाँ थी? या वो हमारी आलो औलाद या क्यामत तक पैदा होने वाले वो लोग जो अभी पैदा नहीं हुए हैं, उनकी रूहें कहाँ मौजूद हैं? किसी को मालूम है? वो रूहें जो अभी जिस्मों में दाखिल नहीं हुई और रूहें कहाँ हैं? हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास कहाँ हैं? हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास हैं। सही बुखारी और सही मुस्लिम की वो हदीस जो मेराज से मुताल्लिक है, बहुत लंबी हदीस है, मुख्तसर ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब मैं फरिश्ते ने जिब्रील ने मुझे लेकर के पहले आसमान पर गए, वहां मुझे खुश आमदीद कहा गया, मेरी नबूवत का इकरार किया गया, वहां मैंने देखा कि एक आदमी सांवले रंग के बैठे हुए, सांवले रंग के, हजरत आदम अलैहिस्सलाम, हजरत आदम सांवले रंग के हैं जी, कैसे हैं? सांवले रंग के हैं। उनकी तखलीक इंशाल्लाह किसी दूसरे मौजू पर हम बयान करेंगे इंशाल्लाह, कैसे उनकी तखलीक हुई, उनके रंग और हमारे तमाम लोगों के रंग, लिहाजा सांवले और कावले काले रंगों को बुरा नहीं समझना चाहिए। सांवले रंग, और आदम का माना ही होता है सांवला। आदम का माना क्या होता है? सांवला। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैंने देखा कि एक आदमी बैठे हुए सांवले रंग के, उनके दाएं तरफ उनकी कुछ रूहें हैं और उनके बाएं तरफ उनकी कुछ रूहें। सही बुखारी और मुस्लिम की हदीस। हजरत आदम जब दाएं तरफ देखते हैं तो हंस पड़ते हैं और बाएं तरफ देखते हैं तो रो पड़ते हैं। मैंने जिब्रील से कहा कि जिब्रील ये कौन लोग हैं, ये कौन हैं और उनके दाएं और बाएं कौन लोग हैं? जिब्रील ने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये हजरत आदम अलैहिस्सलाम हैं और इनके दाएं उनकी नेक औलादों की रूहें हैं। कौन है? नेक औलादे की रूहें। और उनके बाएं तरफ जो है उनके बुरी औलादों की रूहें। हमें दुआ करना चाहिए कि अल्लाह तू हमें दाएं तरफ वाले लोगों में से बना दे। ऐ अल्लाह अगर तूने हमारी आल औलाद को, हमारी जुर्रियत को अगर तूने बाएं तरफ रखा है तो तेरी कुदरत से ये बाएं नहीं है, तो उन्हें बदल करके दाएं तरफ रख दे। तो उनकी दाएं तरफ जो रूहें थी वो नेक लोगों की रूहें, बाएं तरफ जो रूहें थी बुरे लोगों की रूहें। यहां से एक नुक्ता मिलता है कि जब अपने बच्चों को जब नेक काम अच्छा काम करते हुए देखते हैं तो खुश होना चाहिए और जब बुरा काम करते देखते हैं तो रोना चाहिए। कौन रोता है आज? बच्चा नमाज नहीं पढ़ता, बच्चा मस्जिद नहीं आता, हमें कोई गुस्सा नहीं आता, हमें कोई नाराजगी नहीं होती, हमें कोई रोना नहीं आता है। लेकिन वही बच्चा अगर फेल हो जाए तो स्कूल में, वही बच्चा अगर हमारी बात ना माने तो पूरे घर को सर के ऊपर उठा लेते हैं। और सिर्फ बच्चा ही नहीं, बच्चे के साथ साथ में बच्चे की अम्मी को भी जदोखोद करना शुरू कर दे। मैं इतनी मेहनत से कमाता हूं रुपए पैसे, दिन रात मेहनत मजदूरी करके, खून पसीना बहा करके, और तुम बच्चों को संभाल नहीं पाती हो, तुम बच्चों की परवरिश नहीं कर पाती हो। बच्चा 10 साल का हो गया अभी दोपहर याद नहीं। बच्चे से पूछो तौहीद क्या है। आज हमारे घरों के अंदर जो माहौल बना हुआ है, बच्चा कुछ भी करे वालिदैन को कोई फर्क नहीं पड़ता। यह हदीस बता रही है हमारे बाप हजरत आदम अलैहिस्सलाम अपने दाएं तरफ देख रहे हैं अपनी जरूरत को, अपनी औलाद को, खुश हो रहे हैं, हंस रहे हैं, बाएं तरफ देख रहे हैं रो रहे हैं। आज हम अपनी औलाद के लिए रोते हैं?
कौन सा ईमान से हो, ईमान की वो कौन सी किस्म है जिसका दम भरने के लिए हम जी रहे हैं। आज बच्चा नाफरमानी कर रहा है हमारी आपकी, हम गुस्से से तिलमिला उठते हैं, मगर हमारा बच्चा अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी कर रहा है, हमारे पेशानियों पर शिकन नहीं पड़ती है। ईमान का वो कौन सा मेयार है जिसे जिसका दम भरने के लिए हम और आप जी रहे हैं। तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम दाएं तरफ देख रहे हैं, उनकी नेक औलादें बुरी, यह हदीस बता रही है कि वो रूहें जो अभी अपने जिस्मों के अंदर दाखिल नहीं हुई हैं वो कहां हैं, हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास है। और वो रूहें जो हमारे जिस्मों से निकल चुके हैं, हमारे आबा अजदाद जो गुजर चुके हैं, उनकी रूहें कहां हैं, कहां हैं, किसी को मालूम है, किसी को मालूम है। दुनिया खूब हासिल करो, दीन भी थोड़ा सा हासिल कर लो, अल्लाह के बंदो, अल्लाह वालो, हमारी वो रूह है जो हमारे जिस्मों से निकल चुकी हैं, उनका मस्कन, उनके मकाम, उनके मर्तबे, उनके शर्फ और उनकी नेकियों के एतबार से अलग अलग है। और मेरे इल्म के मुताबिक, मेरा जहां तक मुताला है, उनके छह मकाम आते हैं, छह मस्कन है उन रूहों का। कितना? छह मस्कन। पहला मस्कन, पहली रूह जो गुजर चुकी है जिस्मों के अंदर दाखिल होने के बाद जिस्मों से निकल चुकी है, पहली रूह अंबिया अलैहिस्सलाम की रूह है। ये कहां है? ये मलाए आला के अंदर मौजूद है, अल्लाह ताला के अखसुल खास दरबारी है। आप उठाओ बुखारी और मुस्लिम की वो हदीस, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रज़ुल मौत के अंदर मुब्तला हैं, आखिरी लम्हात हैं, आप दुआ कर रहे हैं अल्लाहुम्मा रफीकल आला, अल्लाहुम्मा रफीकल आला। और दूसरी रवायत के अल्फाज हैं अल्लाहुम्मा ग़फिरली वरहमनी वअल्हिक़नी बिर्रफीकिल आला। बुखारी और मुस्लिम की रवायत है। ऐ अल्लाह मुझे बख्श दे, ऐ अल्लाह मेरे ऊपर रहम फरमा, ऐ अल्लाह तू मुझे रफीक आला से मिला दे। तो अम्बिया अलैहिस्सलाम की रूहें कहाँ हैं? रफीक आला के अंदर है, जो अल्लाह के अखसुल खास दरबारी है, अल्लाह के अर्श के पास। दूसरी रूह शहदा की रूह है, इनकी जो अल्लाह के रास्ते में शहीद हो गए, उनकी रूहें कहाँ हैं? अल्लाह के अर्श के नीचे कनादील बने हुए हैं, चराग बने हुए हैं, उन चरागों के अंदर शहदा की रूहें मौजूद हैं। अल्लाह के अर्श के नीचे कनादील चराग बने हुए हैं, उन चरागों के अंदर शहदा की, शहीदों की रूहें मौजूद हैं, और वो रूहों को आजादी हासिल है, वो जन्नत में जहां चाहे आए और जाएं। उन्होंने दुनिया के अंदर अपनी जान को, अपने नफ्स को अल्लाह के लिए वक्फ कर दिया था, अल्लाह ने उन्हें आलम बरज़ख के अंदर आजाद छोड़ दिया है। उन्होंने दुनिया के अंदर अपने ख्वाहिशाते नफ्स की पैरवी न करके अल्लाह के बताए हुए रास्ते पर उन्हें चला, अपने आप को कुर्बान कर दिया। अल्लाह ने कहा जाओ आलम बरज़ख में, मैं तुमको आजाद कर देता हूँ। उनकी रूहें इधर उधर आजाद के चलती हैं, जहां चाहे जन्नत में आती हैं जाती हैं। और तीसरी रूह आम मोमिनीन की रूहें, आम मोमिनीन की रूहें, ये कहां है किसी को मालूम? वो मोमिन मर्द या औरतें जो मोमिन थे, अल्लाह के बताए हुए रास्ते पे चल रहे थे, उनका इंतकाल हो गया, उनकी रूहें कहां हैं? उनकी रूहें सब्ज चिड़ियों के कालब में करके अल्लाह ताला ने जन्नत के दरख्त से लटका दिया है। सब्ज चिड़ियों के कालब में करके अल्लाह ताला ने जन्नत के किसी दरख्त से लटका दिया है उनकी रूहों को, और वो उनको नेमतें हासिल हो रही हैं। और शहदा और मोमिनीन की रूह में फर्क यह है कि उनकी रूहें अल्लाह के अर्श के नीचे कनादील में हैं, चराग के अंदर हैं, और मोमिनीन की रूहें सब्ज चिड़ियों के कालब में है, इनको आजादी हासिल नहीं है, उनको आजादी हासिल है। हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने काब बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का मशहूर वाकया जो गज़वे तबूक से मौके से है, लंबा वाकया है, मैं उस तरफ नहीं जाना चाहता। उनके बेटे काब इब्ने मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि मेरे बाप का जब इंतकाल होने का वक्त आया तो एक औरत जिनके बेटे का इंतकाल हो गया था, वो औरत अपने बच्चे के इंतकाल पर बहुत दुखी थी। वो आई हजरत काब इब्न मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास और कहने लगी कि ऐ काब इब्न मालिक, तुम दुनिया से जा रहे हो, फिराक और जुदाई का गम आ पहुंचा है, दुनिया से रुखसत हो रहे हो,
ऐसा करना, तुम जब दुनिया से चले जाना तो मेरे बच्चे से मेरा सलाम बोल देना। अल्लाह हू अकबर, सही रिवायत, मेरे बच्चे से मेरा सलाम बोल देना, सलाम कह देना। हजरत काब इब्ने मालिक कहते हैं कि अल्लाह की बंदी, मुझे मालूम है कि मैं किस हाल में वहां हूंगा, किस परेशानी में मुब्तला हूंगा। उम्मे मुबशिर ने कहा कि ऐ काब इब्ने मालिक, क्या तुम्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस मालूम नहीं? आपने फरमाया, इन्ना रुहल मुमिनीन फी अजवाबित तैर फी अजवाफ तैर खुदर तुअल्लक बिशजर अलजन्ना। ऐ काब इब्ने मालिक, क्या तुम्हें मालूम नहीं है कि नेक मोमिनीन की रूहें अल्लाह ताला ने सब्ज चिड़ियों के कालम में डाल करके जन्नत के दरख्त से लटका दिया है? ऐ काब इब्ने मालिक, जब तुम्हारा गुजर उस रास्ते से होना होगा तो मेरे बच्चे से मेरा सलाम कर दे। अल्लाह अकबर। अर्ज करने का मतलब यह है, यह हदीस बताती है कि नेक मोमिनों की रूहें अल्लाह ताला ने सब्ज चिड़ियों के कालम में करके जन्नत के दरख्त से लटका दिया है। चौथी किस्म, वो रूहें जो गुनहगार हैं, आम गुनहगार मुसलमानों की रूहें, वो मुसलमान जो नमाज नहीं पढ़ते हैं, वो मुसलमान जो रोजा नहीं रखते हैं, वो मुसलमान जो सूद खाते हैं, वो मुसलमान जो शराब पीते हैं, वो मुसलमान जो गुनाह का काम करते हैं, उनकी रूहें कहां हैं? कहां हैं उनकी रूहें? मालूम है किसी को? अल्लाह वालों बोलो, हाविया के अंदर है। कहां है? हाविया के अंदर है, जहन्नम का एक हिस्सा है। अल्लाह, गुनहगार मुसलमान की रूहें हाविया के अंदर है। وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ نَارٌ حَامِيَةٌ। जिसका तराजू क़यामत के दिन हल्का हो जाएगा, उसका ठिकाना जहन्नम होगा, हाविया होगा। وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ, तुम्हें क्या मालूम कि हाविया क्या है? नारुन हामिया, भड़कती हुई आग है। और ये बात मैं अपनी तरफ से भी नहीं कह रहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सही इब्न हिब्बान, मुस्तदरक हाकिम और सुनन नसाई की रिवायत है। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, इदा हुज़िरल मुमिन अततहु मलाइकतुर रहमति बिहरीरतिन बैदा फयकुलून उख़रुजी राज़ियतन मर्ज़ियन अन इला रौहिन व रैहान व रब्बिन ग़ैर ग़ज़बान। फरमाते हैं जब एक मोमिन के वफात का वक्त करीब आता है तो रहमत के फरिश्ते उसके पास सफेद रेशम का कपड़ा लेकर के आते हैं और आने के बाद उसकी रूह को निकालते हैं। बोलते हैं, मरने से पहले आदमी की रूह निकलने से पहले आदमी को खुशखबरी दे दी जाती है कि तेरा ठिकाना कैसा है। ओ खुरुजी राज़ियतन मर्ज़ियन अन, खुशी से निकल, तेरा रब तुझसे राजी है और तू अपने रब से राजी है। इला रौहिन व रैहान, चल खुशबुओं की तरफ, बागों की तरफ निकल। और रब बिन गैर ग़ज़बान, तेरा रब तुझसे नाराज नहीं है। वो रूह निकलती है। एक लंबी हदीस है, तकरीबन 150 सफ़े के ऊपर मौजूद है हदीस। वो हदीस, वो रूह जब पहुंचती है इल्लीन, फरिश्ते उसको लेकर इल्लीन में लेके जाते हैं तो वहां पर मौजूद जो रूहें हैं वो इस रूह के ऊपर टूट पड़ती है, झपट्टा मारती है। फ़यसअलूनहू मादा फ़अला फ़लानुन, मादा फ़अला फ़लानुन, अरे फला के साथ क्या हुआ, फला के साथ, जुम्मन चाचा के साथ, सुब्राती बाबू के साथ क्या हुआ? इसका मतलब वहां इल्लीन के अंदर जो मौजूद रूहें हैं दुनिया के हालात से उनको खबर नहीं है, दुनिया में क्या हो रहा है, अहलो आयाल के बारे में, खानदान के बारे में, रिश्तेदार के बारे में उन्हें कुछ भी पता नहीं है। इसलिए वो सवाल कर रही है जाने वाली रूह से, पहुंचने वाली रूह से, फला के साथ, जुम्मन चाचा के साथ, सुब्राती बाबू के साथ क्या हुआ? फरिश्ते बोलते हैं, फयकुलून दऊ इन्नहु काना फी गमिद दुनिया, अरे काहे को पका रहे हैं इसको, अभी ये दुनिया के गम, दुनिया के टेंशन और दुनिया की उलझनों से छुटकारा पा करके आया है, अभी जरा सांस इसको लेने दो, आते ही इसके ऊपर टूट पड़ा पड़े हो तुम लोग। अब ये रूह बोलती है, फ़ैदा कौन अमा आता कौन, तुम लोग जिसके बारे में सवाल कर रहे हो फला फला के बारे में, वो इधर नहीं आया क्या? वो तो मुझसे पहले दुनिया छोड़ के जा चुका था, कहाँ है वो? अल्लाह, अब वो रूहें जो पहले से वहां मौजूद हैं वो बोलती हैं, दुहिब बिही इला उम्मिही अल हाविया,
लगता है कि वो हाविया के अंदर गया है। अल्लाह, मुसलमान था वो, रूह है जो इल्लियीन के अंदर पहुंच चुकी है, उनका साथी, उनका दोस्त था। दुहिबा बिही इला उम्मिक हाविया, हाविया के अंदर गया है। अल्लाह, तो मुसलमान, गुनहगार मुसलमानों की रूहें कहां है? हाविया के अंदर है, जो जहन्नम का एक हिस्सा है। और पांचवी किस्म है, तफसील के लिए वक्त नहीं है, सरसरी तौर पर बयान कर रहा हूं। पांचवी किस्म है काफिरों की रूहें। इसकी काफिरों की रूहें, इनकी रूहें कहां है? जाहिर है, जब गुनहगार मुसलमानों की रूहें हाविया के अंदर है तो काफिर की रूहें जहन्नम के अंदर, सिज्जीन के अंदर है। और छठी किस्म है नाबालिग बच्चों की रूह। नाबालिग बच्चों की रूह है, खुसूसन नाबालिग मुसलमानों के बच्चे। काफिरों के बच्चों के अंदर इख्तलाफ है, उस तफसील के लिए मौका नहीं है। नाबालिग बच्चों की रूह है, जो मुसलमानों के बच्चे हैं उनकी रूहें कहां हैं? किसी को मालूम है? उनकी रूहें हजरत इब्राहिम बारकल्लाहु फीक, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास हैं, हजरत सारा अलैहिस्सलाम के पास हैं, अलैहिस्सलाम उनकी निगरानी में, उनकी किफालत में है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दरारीयुल मुमिनीन फिल जन्नत यकफिलहुम इब्राहिम अलैहिस्सलाम, मोमिनीन के वो नाबालिग बच्चे जो फौत कर गए हैं वो जन्नत के अंदर हैं, जिनकी किफालत हजरत इब्राहिम और हजरत सारा अलैहिस्सलाम कर रहे हैं। और दूसरी रिवायत के अल्फाज, अतफालुल मुस्लिम अतफालुल मुस्लिमीन फिल जन्नति मिनल जन्नत फी जबल और फी जबल मिनल जन्नत, इस तरह की रिवायत है कि मुसलमानों के जो बच्चे हैं वो जन्नत के एक पहाड़ के ऊपर मौजूद हैं। और उस बाज रिवायतों में उस पहाड़ का नाम भी आया है, शाबान है उस नाम का पहाड़। उस पहाड़ का नाम क्या है? शाबान, रमजान से पहले जो शाबान महीना है, शाबान है उस पहाड़ का नाम। उस पहाड़ के ऊपर तमाम मुसलमानों के नाबालिग बच्चों की रूहें मौजूद हैं, और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत सारा, ये दोनों उनकी किफालत, उनकी निगहदाश्त और उनकी परवरिश कर रही हैं। एक आखिरी सवाल आपसे, वक्त तकरीबन खत्म हो चुका है। ये छह किस्मों की रूहें हैं, इनके अलग अलग ग्रेड्स और मकामात हैं। क्या कुछ रूहें ऐसी भी हैं जो ना जन्नत के अंदर है ना जहन्नम के अंदर है, बल्कि इधर उधर भटक रही हैं? वो रूहें जो अपने मकाम और अपने मंजिल तक नहीं पहुंच चुकी हैं, नहीं पहुंची हैं, कुछ ऐसी रूहें, कुछ रूहें ऐसी हैं जो ना जन्नत में है ना जहन्नम में है, इधर उधर भटक रही हैं वो रूहें? जी, कुछ रूहें ऐसी हैं जो न जन्नत में है न जहन्नम में है, कैद खाने के अंदर मौजूद है, इधर उधर भटक रही है। और रूहें कौन सी रूहें हैं? कर्जदार आदमी की रूह। अल्लाह अकबर, इंतहाई संजीदगी का मकाम है, गौर करने की बात है। वो लोग जो कर्ज लेकर के देते नहीं, अदा नहीं करते, जरा सोचे, किसी की मौत की कोई गारंटी नहीं है, कम अज कम अपने कर्ज को लिख लें, अपने घर वालों को बता दें, वसीयत करते रहा करें। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, नफ्सुल मुमिनी मुअल्लकतुन बिदैनिही हत्ता युक्दा अन, कि मोमिनीन की रूहें मुअल्लक रहती हैं, कैद खाने में, जेल के अंदर रहती हैं, उनकी रूहों को जन्नत में जाने से रोक दिया जाता है जब तक कि उनकी तरफ से उनका कर्जा अदा न कर दिया जाए। हजरत साद अल-अतवल रज़ियल्लाहु ताला, आज बहुत सारे लोगों की वफात होती है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इब्तदाई इस्लाम के अंदर जब किसी का जनाजा आपके पास लाया जाता तो आप सबसे पहला सवाल यही करते, क्या इस मैयत के ऊपर कोई कर्ज है? लोग कहते कि हाँ, इसके ऊपर कर्ज है। तो आप क्या फरमाते? सल्लु अला साहिबिकुम, अपने साथी की नमाज पढ़ो, मैं नमाज नहीं पढ़ता, रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं। और जब इस्लाम जरा मजबूत हो गया, कुशादा हो गया, बैतुल माल खोल दिए गए, खजानों से बैतुल माल भर गया, और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई जनाजा लेके आया जाता तो रसूलुल्लाह क्या फरमाते? इस मैयत के ऊपर, इस शख्स के ऊपर कोई कर्ज है? तो लोग कहते हैं हाँ, अल्लाह के रसूल के ऊपर कोई कर्ज है। तो आप फरमाते, इसका कर्जा मेरी तरफ से है, मैं इसका कर्जा अदा करूंगा। आज दुनिया में भाई भाई की मदद नहीं कर रहा है, मरने के बाद कौन सी उम्मीद लगाई जाए कि भाई का कर्जा अदा करेगा? हजरत साद अल-अतवल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि उनके भाई का इंतकाल हो गया, मुस्नद अहमद और सुनन तिर्मिज़ी की रिवायत है,
फरमाते हैं कि भाई का इंतकाल हो गया, उनके ऊपर कर्जा था, उनके छोटे छोटे बच्चे थे, मासूम बच्चे थे, और उन्होंने अपने तरके में सिर्फ 300 दिरहम छोड़ करके गए। अब जाहिर है अगर उनके तरके से उनका कर्जा अदा कर दिया जाता तो उनके भूखे बच्चे भूखे मर जाते, और अगर कर्जा अदा ना किया जाए तो उनकी रूह लटकी रहेगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये खबर हुई तो आपने फरमाया कि ऐ सहद अल अतवल इन अखाक महबूस बिदैनिही फذهب ऐ फذهب फقضي عنه ऐ सहद अल अतवल, तेरे भाई की रूह अपने कर्ज की वजह से जेल के अंदर है, कैद खाने के अंदर है, इधर उधर भटक रही है, जा तू अपने भाई का कर्ज अदा कर दे। वो कहते हैं कि मैं गया और जिसने जो भी दावा पेश किया, जो भी दलील पेश की, मैंने सबकी तरफ से अपने भाई का कर्ज अदा कर दिया। एक औरत आई, उसने भी दावा ठोंक दिया, कहा कि मेरा भी 3 दिरहम है तुम्हारे भाई के ऊपर। लंबी हदीस है, वक्त बहुत ज्यादा हो रहा है। अल्लाह, एक रूह ऐसी भी, एक सहाबी ऐसे भी हैं कि जिन्होंने मरने के बाद वसीयत की, मरने के बाद आदमी मर गया उसके बाद वो वसीयत कर रहे हैं और उनकी वसीयत को पूरी भी किया गया है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह का रूह की एक लंबी तफसील है, फिर इंशाल्लाह किसी मौके से हम इसकी तफसील बयान करेंगे। वक्त बहुत ज़्यादा हो रहा है। अल्लाह ताला से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हमें नेक और सच्चे लोगों में से बनाए, अल्लाह ताला हमें दाएँ लोगों की तरफ से बनाए, अल्लाह ताला हमें अच्छी समझ और अच्छे अमल की तौफीक अता फरमाए। जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर रखे, और जब खात्मा हो तो ईमान पर हो। अक़ूलु लकुम मा तस्मऊन वअस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन वअस्तग़फिरूहु इन्नहु हुवल ग़फूरुर रहीम।